हाय गाइस। तो गाइस आज मेरा भाई भागा भागा शाम को मेरे पास आता है और गाइस कहता है कि दीदी मेरे लिए ना जल्दी से इन कुरकुरे से और गुपशुप से ना कुछ अच्छा सा बना दो। तो गाइस मेरे दिमाग में आया कि ब्रेड रखे हैं तो मैं इसको टोस्ट ही बना देती हूँ। तो गाइस मैंने कुरकुरे गपशप लिए, उसमें मैंने मेयोनीज़ मिलाई और गाइस ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स डाला। फिर गाइस मैंने ब्रेड लेके उस पर मैंने डाली केचप। उसके बाद गाइस मैंने ये स्टफ़ करके उसमें और गाइस मैंने इसको सेक दिया। उसके बाद गाइस मैंने इसको ऊपर से भी घी लगा दिया था और मैंने इसको पलट पलट के खूब अच्छा सा, जब तक क्रिस्पी नहीं हुआ मैंने तब तक इसको पलट पलट के दोनों साइड से अच्छी तरह सेका। तो गाइस ये रेडी हो चुके थे मेरे कुरकुरे के टोस्ट। अच्छी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। बाय बाय।